नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना YouTube चैनल साइंस गुरु रवि में। गाइज, हम पढ़ रहे थे भैया सर्कुलेटरी सिस्टम। तो सबसे पहले आप हेडिंग लगा लीजिए सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम हिंदी में कहा जाता है साथियों परिसंचरण तंत्र। कोई मुझे बताएगा साथियों कि हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था? कमेंट बॉक्स में बताइए। गाइज, लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था भैया ब्लड प्रेशर के बारे में। ब्लड प्रेशर जिसे आप शॉर्ट फॉर्म में बीपी भी कहते हो, हिंदी में कहा जाता है रक्तचाप या फिर रक्तदाब। क्या होता है साथियों ब्लड प्रेशर, बीपी, रक्तचाप या रक्तदाब? अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। देखिए भैया, मैं परिभाषा लिख देता हूं। रुधिर के बहाव के समय ध्वनि की दीवारों पर पड़ने वाला दाब ही साथियों क्या कहलाता है? रक्तदाब कहलाता है। देखिए, रुधिर के बहाव के समय धमनी आर्टरी की दीवारों पर पड़ने वाला दाब क्या कहलाता है साथियों? रक्तदाब, जिसे आप ब्लड प्रेशर कहते हो। कल साथियों मैंने डिटेल में समझाया था, बहुत अच्छे से समझाया था। ये बताऊं साथियों, लगभग 40 मिनट की क्लास साथियों इसी पर ही थी भैया, ब्लड प्रेशर। एक्चुअली में होता क्या है साथियों, हमारा जो ब्लड होता है वो हमारे शरीर में साथियों कुछ छोटी छोटी इस प्रकार की नलियों में पैक होकर के घूमता रहता है। इन नलियों को कहा जाता है साथियों ब्लड वेसल्स। क्या कहा जाता है? ब्लड वेसल्स। रुधिर वाहिका। गाइस, ये रुधिर वाहिका होती है, ये 3 प्रकार की होती है। कितने टाइप की होती है? 3 टाइप की। नंबर 1 आर्टरी, नंबर 2 वेन्स और नंबर 3 कैपिलरीज। धमनी, शिरा और केशिका। तो साथियों ये जो आर्टरी होती है, रुधिर के बहाव के समय, मान लीजिए ये कोई आर्टरी है, ये क्या है? आर्टरी है, यानी कि धमनी है। अब इस धमनी में साथियों ये ब्लड बह रहा है। तो गाइस, ब्लड बहने के समय यानी कि रुधिर के बहाव के समय साथियों ये जो धमनी है, इस धमनी की दीवारों पर साथियों ये जो दबाव पड़ रहा है, ये जो दाब पड़ रहा है साथियों, इस दाब को ही क्या कहा जाता है साथियों? इस दाब को ही कहा जाता है रक्तदाब, जिसे आप ब्लड प्रेशर या फिर बीपी कहते हो। याद रखना साथियों, हमेशा जो बीपी होता है साथियों ये मापा जाता है भैया धमनी में। और सबसे बड़ी धमनी कौन सी है साथियों? आपके ऑप्शन में ये भी आ सकता है, आयोटा में मापा जाता है। आयोटा या फिर ओटा में मापा जाता है। एक स्वस्थ व्यक्ति का बीपी कितना होना चाहिए? तो साथियों होना चाहिए भैया 120 mmHg बाय 80 mmHg। इतना होना चाहिए साथियों एक स्वस्थ व्यक्ति का बीपी, ब्लड प्रेशर। और साथियों बीपी हम जिस यंत्र से मापते हैं, जिस उपकरण से मापते हैं, उस यंत्र को कहा जाता है स्पाइग्मोमैनोमीटर। उस यंत्र को क्या कहा जाता है? स्पाइग्मोमैनोमीटर। तो कल साथियों हमने बहुत ही ज्यादा, लगभग साथियों 40 मिनट हमने बीपी पर चर्चा की थी। तो आशा करता हूं साथियों ये जो कल की बात थी ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। गाइज, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हार्ट साउंड के बारे में, यानी कि हृदय ध्वनि के बारे में, और आपके हृदय का जो स्ट्रोक आयतन है साथियों उसके बारे में, और कोरोनरी आर्टरी क्या होती है साथियों उसके बारे में। मैं सोच रहा था साथियों कि आज ये चैप्टर खत्म हो जाएगा,
लेकिन आज ये चैप्टर खत्म नहीं हो पाएगा साथियों, कल हो जाएगा शायद। कल मैं सुबह वीडियो अपलोड कर दूंगा जल्दी, तो कल हो जाएगा, कल देखना मत भूलना। तो अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट ले लिया आपने? ओके भैया, आगे चलता हूं और इसको मिटाता हूं। गाइज, मेरा नाम रवि है। मैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बायोलॉजी पढ़ाता हूं फ्री कोर्स। जो कंटेंट आपको पेड कोर्स में उपलब्ध नहीं होता, उससे अच्छा कंटेंट उपलब्ध कराने की कोशिश करता हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। छोटा भाई हो यार, इतना तो कर ही सकते हो आप। मैं आपको इतनी अच्छी अच्छी बातें बता के जाता हूं जो आपसे एग्जाम में पूछी जाती है। देखिए, अब बात करते हैं साथियों हार्ट साउंड के बारे में। तो हेडिंग लगा लेना, हार्ट साउंड, यानी कि हृदय ध्वनि। साथियों, क्या होता है हार्ट साउंड? देखिए, आपका जो हार्ट होता है, इस हार्ट से साथियों एक साउंड जनरेट होती है। आपके हृदय से एक ध्वनि उत्पन्न होती है साथियों। उस ध्वनि को ही क्या कहा जाता है भैया? उस ध्वनि को ही कहा जाता है हार्ट साउंड। अब भैया ये ध्वनि बात आती है कि भैया ये ध्वनि आती कहां से है? तो देखिए, आपका जो हार्ट होता है, ये क्या है? आपका हृदय। अब इस हृदय में साथियों दो प्रकार की प्रोसेस होती है। एक बार तो आपका हृदय जो है साथियों वो करता है कॉन्ट्रैक्ट, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन, यानी कि आपका हृदय साथियों सिकुड़ता है। और एक बार आपका हृदय जो है साथियों वो भैया रिलैक्स करता है, यानी कि विश्राम अवस्था में आता है। और साथियों, जब मैंने आपको बताया था कि जब भी आपका हृदय कॉन्ट्रैक्ट करे या कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो आपके हृदय के चैम्बरों में, यानी कि सिकुड़न पैदा हो, तो साथियों उस प्रोसेस को अपन ने क्या नाम दिया था? तो गाइज, उस प्रोसेस को अपन ने नाम दिया था सिस्टोल। क्या? सिस्टोल। और सिस्टोल के समय साथियों आपके हार्ट से जो ब्लड है भैया वो क्या हो रहा था? वो हो रहा था भैया आउट, यानी कि ब्लड साथियों बाहर जा रहा था। बोलो, बात क्लियर? ओके भैया। अब साथियों आपके हार्ट जो है, आपका जो हृदय है वो साथियों कॉन्ट्रैक्शन के बाद में अब क्या होगा साथियों? रिलैक्स होगा, यानी कि विश्राम अवस्था में आएगा। तो साथियों जब आपका हृदय विश्राम अवस्था में आता है तो साथियों उसको प्रोसेस को अपन ने क्या नाम दिया था? तो उस प्रोसेस को अपन ने नाम दिया था साथियों डायस्टोल। और डायस्टोल में क्या हो रहा था साथियों? आपके हार्ट में ब्लड आ रहा था साथियों इन, यानी कि अंदर आ रहा था। बोलो। तो जब भी, मेरा कहने का मतलब यह है साथियों कि जब भी आपका हृदय कॉन्ट्रैक्ट करे या फिर रिलैक्स करे तो साथियों आपके जो वाल्व होते हैं ना, हार्ट वाल्व जिसे आप कपाट कहते हो, कपाट भी साथियों चार होते हैं। एक होता है बाइकस्पिड वाल्व, एक होता है ट्राइकस्पिड वाल्व, एक होता है सेमिलुनार वाल्व, और एक होता है साथियों एओर्टिक वाल्व। इन वाल्वों से साथियों आवाज आती है। अब वो आवाज कैसी आती है साथियों? तो जब भी आपका हृदय कॉन्ट्रैक्ट करे, सिकुड़े या सिस्टोल करे साथियों, तो आवाज आती है भैया लब या फिर लपकी। दिख रहा है आपको? हाँ। और जब भी आपका हृदय साथियों रिलैक्स करे या फिर डायस्टोल करे साथियों, तो आपके वाल्व से, आपके कपाट से आवाज आती है साथियों डब या फिर डबकी। हिंदी में लिखूं तो लब या फिर लप, डब या फिर डब। बोलो। तो साथियों आपके हृदय से ये जो लब डब की आवाज आती है या फिर लप डब की आवाज आती है साथियों, यही होती है भैया हार्ट साउंड, आपकी हृदय ध्वनि।
बोलो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार और रिवीजन करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। बोलो भैया, अगर कोई आपसे पूछे कि हार्ट साउंड क्या होती है तो क्या बताओगे? कि हमारे हृदय में साथियों लबडब की आवाज़ आती है और उसी लबडब की आवाज़ को ही क्या कहा जाता है? हार्ट साउंड, हृदय की ध्वनि कहा जाता है। कब होता है साथियों, कैसे आती है ये लबडब की आवाज़? देखिए, आपके हृदय में दो प्रकार की प्रोसेस होती है। एक आपका हृदय के जो चैम्बर होते हैं उनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है और एक बार रिलैक्स होता है। तो जब कॉन्ट्रैक्शन हो, जब सिकुड़न पैदा हो, तो साथियों उस प्रोसेस को कहा जाता है सिस्टोल। और सिस्टोल में जो ब्लड है साथियों वो आपके हृदय के चैम्बरों से बाहर जाता है और साथियों उस समय आपके जो वाल्व है, हृदय के जो कपाट है, हृदय के जो वाल्व है, उनसे आवाज़ आती है लब या फिर लब की। बात क्लियर है? और जब आपके हृदय के चैम्बर रिलैक्स करते हैं साथियों, विश्राम अवस्था में आते हैं, तो उस प्रोसेस को क्या नाम दिया गया था साथियों? ने डायस्टोल कहा था। और डायस्टोल के समय साथियों आपके हृदय में ब्लड अंदर आता है। तो उस समय साथियों आपके हृदय के जो कपाट है, जो वाल्व है, ये बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड, सेमिलुनर वाल्व या एरोटिक वाल्व, इनसे साथियों आवाज आती है डब, डब या फिर डब की। ये जो लबडब की जो आवाज है साथियों, ये ही क्या है भैया? आपकी हार्ट साउंड है। कभी आप डॉक्टर के पास गए हो? देखना, डॉक्टर के गले में साथियों एक उपकरण होता है। उस उपकरण को कहा जाता है स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप गाइस, जो स्टेथोस्कोप होता है उससे हृदय की धड़कन को सुना जाता है। अगर आपके हृदय से ये आवाज आ रही है साथियों लबडब की, अगर आपके हृदय से लबडब की आवाज आ रही है साथियों, तो आपका जो हार्ट है, आपका जो हार्ट है, आपका जो हृदय है साथियों, वो बिल्कुल स्वस्थ है। अगर किसकी आवाज आ रही है? लब डब की। लेकिन भैया अगर आपके हृदय से मरमर की आवाज आ रही है, अगर आपके हृदय से मरमर की आवाज आ रही है साथियों, तो डॉक्टर कहेगा भैया कि आप डॉक्टर के पास जाओ और ईसीजी करा लो। अब ये ईसीजी क्या होती है साथियों? तो एक जांच है जिसमें हृदय की जांच होती है। इसकी फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। एक होता है साथियों ईईजी। ईईजी, ये ईईजी होती है साथियों, ये हमारे मस्तिष्क की जांच होती है, मस्तिष्क की। एक होती है ईओजी, ये होती है साथियों हमारी आंख की जांच। देखिए, अब इनकी फुल फॉर्म सुनना, अक्सर आपसे एग्जाम में पूछी जाती है। ईसीजी की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ और ईईजी की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ। ये साथियों मस्तिष्क की जांच है। और इलेक्ट्रोओक्यूलोग्राफ साथियों ये हमारी आंख की जांच होती है। तो डॉक्टर क्या कहेगा साथियों? अगर आपके हृदय से मरमर की आवाज आ रही है साथियों, तो डॉक्टर कहेगा कि जाओ भैया आप हृदय की जांच करा करके लेके आओ, यानी कि ईसीजी करा के लेके आओ, फिर उस हिसाब से मैं आपको दवाइयां दूंगा। बात क्लियर है? तो अगर आपके हृदय से लबडब की आवाज आ रही है तो आपका हृदय बिल्कुल स्वस्थ है साथियों, अच्छे से साथियों आपके हृदय में ब्लड आ रहा है और अच्छे से ब्लड बाहर जा रहा है। आपका कार्डियक साइकिल सही है, आपके शरीर का जो ब्लड सर्कुलेशन है साथियों वो बहुत अच्छे से हो रहा है। बात क्लियर है? लेकिन अगर मरमर की आवाज आ रही है साथियों, तो कहीं ना कहीं परेशानी है। आपके हृदय में अगर मरमर की आवाज आ रही है साथियों, तो समझ लेना कहीं ना कहीं परेशानी है। डॉक्टर कहेगा ईसीजी करा के लेके आओ। जब आपका ईसीजी होगा, आपके हृदय की जांच होगी, कोई बीमारी होगी साथियों, तो इस हिसाब से आपको डॉक्टर क्या देगा? दवाइयाँ देगा। तो आशा करता हूँ साथियों ये जो हार्ट साउंड है ये भैया आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। बोलो, आ गया? तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए साथियों, फिर हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं साथियों, और आपको बहुत अच्छी अच्छी बातें बताने वाला हूं। ले ले स्क्रीनशॉट। ओके भैया, अब हम बात करने वाले हैं साथियों कि आपका जो हृदय है वो 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है। अक्सर आपने सुना होगा साथियों, अक्सर जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपका हृदय 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है।
कोई मुझे बताएगा कमेंट बॉक्स में? बताओ भैया, कमेंट बॉक्स में बताओ। आपका क्वेश्चन है कि 1 मिनट में आपका हृदय कितने बार धड़कता है। हृदय की धड़कन का निर्माण कैसे होता है यह भी मैंने आपको बताया है साथियों। देखिए भैया, मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है कि 1 मिनट में आपका हृदय कितनी बार धड़कता है। तो आप सभी को पता होगा साथियों कि 72 बार धड़कता है, 72 टाइम्स बार धड़कता है। देखिए, एक हार्ट बीट का निर्माण कैसे होता है? तो आप कहोगे साथियों कि भैया एक सिस्टोल और एक डायस्टोल दोनों मिलकर साथियों एक हार्ट बीट का निर्माण करते हैं। डायस्टोल क्या होता है, सिस्टोल क्या होता है, मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया है। सिस्टोल साथियों कितना समय ले रहा था? तो आप कहोगे कि 0.3 सेकंड का समय लेता है। और डायस्टोल कितना समय लेता है साथियों? तो 0.5 सेकंड का समय लेता है। तो एक हार्ट बीट में साथियों कितना समय लगता है? तो 0.8 सेकंड का समय लगता है। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये नहीं था, मैंने सिर्फ यहाँ पर इतना बताया कि हृदय के धड़कन का निर्माण साथियों एक सिस्टोल से और एक डायस्टोल से होता है। मेरा क्वेश्चन था कि 1 मिनट में आपका हृदय कितनी बार धड़कता है। तो गाइज, आपका हृदय 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है? आपका हृदय धड़कता है साथियों 72 टाइम्स, यानी कि 72 बार धड़कता है। अब साथियों इसको बताने का मतलब क्या है? तो उससे पहले साथियों मैं शाही डाल लेता हूं। 2 मिनट रुकिए साथियों आप। देखिए भैया, अब हम बात करते हैं साथियों कि मैंने आपको ये क्यों बताया था। मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि 1 मिनट में आपका हृदय कितनी बार धड़कता है। तो आप कहोगे साथियों कि 72 टाइम्स बार, यानी कि 72 बार धड़कता है। इतनी बात क्लियर? अब देखिए, अब मैं आपको बताने वाला हूं साथियों आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन, स्ट्रोक वॉल्यूम। आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन कितना है। लेकिन भैया इस चीज को समझने के लिए आपको हृदय के बारे में जानकारी होना जरूरी है। सबसे पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं कि आपके हृदय का आकार कैसा होता है। डायग्राम की सहायता से समझेंगे स्ट्रोक आयतन को। तो आप कहोगे साथियों कि भैया बंद मुट्ठी के समान आपके हृदय का आकार होता है। ठीक है, आपके हृदय के कितने चैम्बर होते हैं? 4 चैम्बर होते हैं साथियों। और 4 चैम्बरों में विभक्त करने वाली मांसपेशी को क्या कहा जाता है? सेप्टम कहा जाता है। इतनी बात क्लियर है? ये वाला चैम्बर होता है साथियों दायां आलिंद, और ये वाला चैम्बर होता है दायां नीले। ध्यान से सुनना, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाला चैम्बर होता है साथियों बायां आलिंद, और ये वाला चैम्बर होता है साथियों बायां नीले। दाएं तरफ साथियों अशुद्ध रक्त बहता है आपके हृदय के चैम्बरों में। मैंने आपको बताया था अशुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो। तो साथियों मैं कार्बन डाइऑक्साइड लिख देता हूं और ऊपर की ओर चिन्ह लगा देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि अशुद्ध रक्त क्या होता है। ऐसा रक्त जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो, यानी कि हृदय के दाएं वाले जो चैम्बर है साथियों उनमें अशुद्ध रक्त बहता है। यहां पर भी लिख देता हूं। और बाईं ओर साथियों शुद्ध रक्त बहता है, और शुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक होती है। तो साथियों ऑक्सीजन लिख दिया और मैंने ऊपर की ओर चिन्ह लगा दिया, यानी कि ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक है इस तरफ वाले ब्लड में, यानी इस तरफ वाले जो चैम्बर है उनमें जो ब्लड है उसमें। बात क्लियर है? तो दाईं ओर अशुद्ध रक्त बहता है आपके हृदय के चैम्बरों में, और बाईं ओर साथियों शुद्ध रक्त बहता है आपके हृदय के चैम्बरों में। ओके भैया, अब बायां जो नीले है साथियों मैंने आपको बताया था ये सबसे बड़ा और सबसे मजबूत क्या होता है? चैम्बर होता है। बात क्लियर है? इसमें साथियों एक वाल्व लगा होता है, उस वाल्व को कहा जाता है आयोर्टिक वाल्व, आयोर्टिक वाल्व। और इससे कौन जुड़ा होता है साथियों? इससे जुड़ा होता है आयोटा, जिसे आप हिंदी में आयोटा या फिर ओटा कहते हो। ये क्या है साथियों? ये भैया सबसे बड़ी धमनी है।
तो याद रखना साथियों, बायां नीले से शुद्ध रक्त अयोटा की सहायता से आपके शरीर के अंगों तक जाता है, आपके शरीर के ऑर्गन्स तक जाता है। अब बात यह आती है कि भैया आपने हेडिंग तो लिखवाई थी स्ट्रोक वॉल्यूम, यानी कि आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन, और आपने तो पता नहीं ये क्या पढ़ा दिया। देखिए स्ट्रोक आयतन क्या होता है अब समझिए। एक मिनट में बायां नीले से शुद्ध रक्त अयोटा की सहायता से आपके शरीर के अंगों तक कितना ब्लड पहुंचता है, उस आयतन को साथियों क्या कहा जाता है? उस आयतन को कहा जाता है स्ट्रोक आयतन, और यही होता है आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन। समझ में आया? कुछ नहीं आया एक बार और समझिए। मैंने कहा 1 मिनट में आपके हृदय का जो बायां नीले है साथियों, पहले मैंने शायद अलिंद बोला था, सॉरी, गलत कर, उसको देख लेना, ये बायां नीले हैं। बायां नीले से शुद्ध रक्त अयोटा की सहायता से आपके अंगों तक साथियों कितना ब्लड जाता है, उस आयतन को साथियों क्या कहा जाता है? आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन कहा जाता है। एक बार और सुनिए, 1 मिनट में साथियों बायां नीले से अयोटा की सहायता से शुद्ध रक्त आपके अंगों तक कितना ब्लड जाता है, शुद्ध रक्त कितना जाता है, उस आयतन को साथियों आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन कहा जाता है। बोलो इतनी बात क्लियर है? तो याद रखना साथियों, एक बार आपका हृदय धड़कता है 1 बीट में, तो 1 मिनट में साथियों 70 ml ब्लड, 70 ml पर बीट, यानी कि एक बार जब आपका हृदय धड़कता है सिर्फ एक बार, तो आपके हृदय से 70 ml ब्लड अयोटा की सहायता से साथियों आपके शरीर के अंगों तक पहुंचता है। कितना ब्लड? 70 ml। मैंने 1 मिनट का पूछा है आपसे, 1 मिनट का, तो 1 मिनट में साथियों आपका हृदय कितनी बार धड़कता है? तो साथियों आप कहोगे 72 बार धड़कता है। मैंने यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिख रखा है, तो याद रखना साथियों, इस 72 को किससे गुणा कर देंगे? इस 70 से गुणा कर देंगे, कितना जाएगा? 50-40 ml, यानी कि मिलीलीटर। यानी कि साथियों 1 मिनट में आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन कितना है? लगभग में साथियों कितना है? लगभग में 5 लीटर है, 5 लीटर है। और साथियों अगर अपन टोटल पूर्णतः देखें तो 5040 मिलीलीटर है। तो इसका सीधा सा मतलब यह है साथियों कि बायां नीले से जो अयोटा है, ये अयोटा एक धड़कन में साथियों 70 ml ब्लड आपके शरीर के अंगों तक पहुंचाती है। और अगर 1 मिनट की बात करें कि साथियों 1 मिनट में इस बायां नीले से अयोटा की सहायता से आपके शरीर के अंगों तक कितना ब्लड पहुंच रहा है, तो साथियों 5040 ml यानी कि मिलीलीटर ब्लड पहुंच रहा है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन कितना है। तो अगर पर बीट पूछे साथियों तो बता देना 70 ml है, और अगर 1 मिनट का पूछे साथियों तो बता देना 5040 है। लगभग में आप 5 लीटर भी कह सकते हो, यानी कि 5 लीटर ब्लड साथियों 1 मिनट में हमारे हृदय के बायां नीले से साथियों सबसे बड़ी जो धमनी होती है, जिसे आप अयोटा या ओटा कहते हो, उसकी सहायता से आपके शरीर के अंगों तक पहुंचता है। और यही क्या है साथियों? आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन है। बोलो आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन आपको समझ में आया या नहीं आया? तो अब आपको समझ में आ गया होगा साथियों कि मैंने क्यों बताया कि आपका हृदय 1 मिनट में कितने बार धड़कता है साथियों? 72 बार धड़कता है, क्योंकि साथियों मुझे समझाना था आपको ये स्ट्रोक आयतन। बताओ अगर आपको कुछ समझ में आ रहा है साथियों, मानता हूं थोड़ा कठिन है, लेकिन अगर आप मेरी क्लास बहुत अच्छे से देखोगे और शुरू से देखोगे, जब से मैंने साथियों क्लास लेना स्टार्ट किया है, यानी कि इस चैप्टर की मैं नहीं कह रहा कि आप मेरी पूरी ही क्लास देखो, लेकिन इस चैप्टर के साथियों मैंने जब से क्लास लेना स्टार्ट किया है, यकीनन अगर आप पूरी क्लास देखते हो तो 100% गारंटी है साथियों कि आपको ये चैप्टर 100% याद हो जाएगा। बट शर्त यह है कि आपको जो मैंने पढ़ाया है साथियों उस पर विश्वास रखना है। मैं गारंटी के साथ वादा करता हूं, मैंने जो चैप्टर पढ़ा है उस चैप्टर को पढ़ लेना और फिर कोई सी भी बुक के जाके क्वेश्चन कर लेना, आपके एक एक क्वेश्चन हल होगा। और क्या चाहिए आपको?
हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको 1 रुपये देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैं इस YouTube चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट बायोलॉजी पढ़ाता हूँ सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। आपको हमारे साथ जुड़ने के लिए सिर्फ इतना करना है कि जो सब्सक्राइब वाला जो लाल बटन है साथी, उसको दबाना है और साथ ही साथ में बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे आपके पास हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। यानी कि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ और खटाक से साथियों आपके मोबाइल की स्क्रीन पर मेरा वीडियो का लिंक आ जाए, ताकि आप उस पर क्लिक करके आप हमारे वीडियो को देख सकें। तो बोलो, ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई, या फिर मैं आपको एक बार और बताऊं? बताओ भैया। ओके, एक बार और बात करते हैं। मैंने आपको शुरुआत में यह बताया था साथियों कि आपकी हार्ट बीट का निर्माण कैसे होता है। तो मैंने आपको बताया था कि जब एक सिस्टोल और एक डायस्टोल दोनों कंप्लीट होते हैं, तब जाकर के आपकी हार्ट बीट का निर्माण होता है। सिस्टोल में साथियों मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था कि सिस्टोल क्या होता है, डायस्टोल क्या होता है, सिस्टोलिक प्रेशर क्या होता है, डायस्टोलिक प्रेशर क्या होता है। बहुत अच्छे से समझाया है मैंने लास्ट क्लासों में। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, जाओ और देख लीजिए यार। देखिए, जो सिस्टोल होता है इसमें 0.3 सेकंड का समय लगता है और डायस्टोल में 0.5 सेकंड का समय लगता है। आपकी एक हार्ट बीट को तैयार होने में साथियों 0.8 सेकंड का समय लगता है। खैर छोड़िए, मुझे यहाँ पर इतना समझाना था कि एक हृदय की धड़कन का निर्माण साथियों एक डायस्टोल और एक सिस्टोल दोनों मिलकर करते हैं। अब बात ये आती है साथियों कि 1 मिनट में आपका हृदय कितनी बार धड़कता है। तो गाइज 1 मिनट में आपका हृदय धड़कता है 72 बार। कितनी बार धड़कता है साथियों? 72 बार। अब बात आती है कि आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन क्या होता है, कितना है? आपके हृदय का स्ट्रोक आयतन कितना है? तो देखिए, 1 मिनट में आपके हृदय का बायां नीले, यानी कि आपके हृदय का जो चैम्बर है बायां नीले, इस बायां नीले से शुद्ध रक्त अयोटा की सहायता से आपके शरीर के अंगों के पास कितना पहुंचता है, उस आयतन को साथियों क्या कहा जाता है? उस आयतन को कहा जाता है स्ट्रोक आयतन। पर बीट की बात करें साथियों, एक हृदय की धड़कन की बात करें तो 70 ml ब्लड, यानी कि एक बार आपके हृदय की धड़कन में आपके बायां नीले से साथियों अयोटा की सहायता से आपके शरीर के अंगों के पास 70 ml ब्लड पहुंचता है। अगर मैं 1 मिनट की बात करूं साथियों तो 70 × 72 कर देंगे, लगभग आएगा साथियों 5 लीटर, यानी कि पूर्णतः कितना आएगा? 50-40 5040 मिलीलीटर साथियों ब्लड बायां नीले से अयोटा की सहायता से आपके शरीर के अंगों के पास पहुंचता है। तो अगर 1 मिनट का स्ट्रोक आयतन पूछे तो बता देना, लगभग में 5 लीटर है, वैसे 5040 मिलीलीटर है। और अगर पर बीट पूछे साथियों तो 70 ml बता देना। बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं साथियों आपके एग्जाम में, रेलवे एसएससी वगैरह में बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। इतनी बात कन्फर्म है? ओके भैया, तो मिटा देता हूं, आगे बढ़ते हैं साथियों। अब आपको क्या पढ़ना है साथियों? कोरोनरी आर्टरी के बारे में पढ़ना है। बहुत अच्छी बात बताने वाला हूं। पहले आप मुझे ये बताओ कि साथियों जो आपका हृदय जो होता है ये पंपिंग ऑर्गन है, यानी कि ब्लड को पंप करने का कार्य करता है। तो भैया आपके हृदय के पास अशुद्ध रक्त आता है, फिर इस अशुद्ध रक्त को ये आपके फेफड़ों के पास भेजता है। फेफड़े साथियों इस अशुद्ध रक्त को शुद्ध रक्त में कन्वर्ट करते हैं और फिर शुद्ध रक्त को वापस आपके हृदय तक पहुंचाता है और साथियों वापस आपका हृदय आपके शरीर के अंगों तक साथियों शुद्ध रक्त को पहुंचाता है। ये प्रोसेस चलती रहती है कार्डियक साइकिल वाली। बोलो, कुछ इस तरीके से आपके शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन होता रहता है। तो आप मुझे ये बताओ साथियों कि आपके शरीर के प्रत्येक अंग को साथियों ब्लड की आवश्यकता होती है, तो क्या साथियों आपके हृदय को ब्लड की आवश्यकता नहीं होती क्या? बोलो, आपके हृदय को क्या ब्लड की आवश्यकता होती है या नहीं? तो आप कहोगे साथियों कि भैया होती है, क्योंकि हमारे शरीर के प्रत्येक अंग को साथियों ऊर्जा की आवश्यकता होती है और कार्य करने के लिए साथियों ऊर्जा तो जरूरी है, और हमारा हृदय तो साथियों लगातार कार्य करता रहता है। तो फिक्स है साथियों ऊर्जा की आवश्यकता होगी। और साथियों ऊर्जा कहाँ से बनेगी? जब आपके शरीर के कोशिकाओं के पास ब्लड पहुंचेगा, क्योंकि ब्लड क्या लेकर के आ रहा है? ऑक्सीजन लेकर के आ रहा है, तो ब्लड जरूरी है साथियों। जी हाँ, देखिए आपका जो हार्ट होता है, इस हार्ट को भी साथियों ब्लड की आवश्यकता होती है। ये आपका क्या है? हृदय है, ये राइट ओरिकल है, ये राइट वेंट्रिकल है, ये लेफ्ट ओरिकल है और ये लेफ्ट
वेंट्रिकल है, यानी कि ये बायां निले। इस बायां निले में एक वाल्व लगा होता है साथियों, ये होता है आयोटिक। और इस आयोटिक वाल्व से कौन जुड़ा होता है तो आयोटा या फिर ओटा जुड़ा हुआ होता है। और ये ओटा साथियों बायां निले से शुद्ध रक्त को साथियों, ऐसा रक्त जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक है, आपके शरीर के अंगों तक पहुंचाता है। इतनी बात तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। याद रखना साथियों, मेरा क्वेश्चन आपसे यह है कि आपके हृदय तक साथियों कौन सी ध्वनि ब्लड लेकर आती है? आपके हृदय तक कौन सी ध्वनि ब्लड लेकर आती है? तो याद रखना साथियों, ये जो बायां निले है, इस बायां निले से आयोटा लेकर के जाती है, फिर ये आयोटा से साथियों बहुत सारी छोटी छोटी धमनियां जुड़ी रहती है। तो ये जो आयोटा है, इससे ही एक आर्टरी जुड़ी होती है, कोरोनरी आर्टरी। जो कोरोनरी आर्टरी होती है साथियों, ये आपके हृदय तक ब्लड लेकर के आती है, आपके हृदय तक ब्लड लेकर के आती है। तो उस आर्टरी का नाम है साथियों कोरोनरी। मैं लिख सकता हूं कि हृदय से हृदय तक, हृदय से हृदय तक रक्त ले जाने वाली धमनी कौन सी है? तो भैया कोरोनरी आर्टरी है। बात क्लियर है? तो यही आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि भैया हृदय से हृदय तक रक्त ले जाने वाली धमनी कौन सी है? तो कोरोनरी आर्टरी है। याद रखना, आपके हृदय को भी साथियों ब्लड की आवश्यकता होती है, क्योंकि प्रत्येक जो ऑर्गन्स होता है साथियों, वो किससे मिलकर के बना होता है? वो मिलकर के बना होता है साथियों सेल से। हमारा पूरा शरीर ही सेल का बना हुआ होता है। सेल के पास क्या होता है साथियों? ग्लूकोज होता है, और इस ग्लूकोज को ऑक्सीजन की उपस्थिति में तोड़ा जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और साथियों एटीपी ऊर्जा का निर्माण किया जाता है। ये ऊर्जा ही साथियों कार्य करने की क्षमता देती है कि हमारे शरीर को, किसी भी ऑर्गन को। तो ऑक्सीजन जरूरी है साथियों इस ग्लूकोज को तोड़ने के लिए, और ये ऑक्सीजन साथियों ब्लड की सहायता से आता है। तो भैया आपका जो हार्ट है, आपका जो हृदय है, इसको भी ब्लड की आवश्यकता होती है, लेकिन आपके हृदय तक ब्लड को पहुंचाने का कार्य कौन करती है साथियों? बात ये आती है, तो बात कौन लेकर के आता है साथियों आपके हृदय तक ब्लड? ये कोरोनरी आर्टरी लेकर आती है। तो घुमा फिराकर साथियों यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि हृदय से हृदय तक ब्लड लेकर आने वाली धमनी कौन सी है? तो कोरोनरी आर्टरी है। आपके हृदय तक साथियों शुद्ध रक्त को कौन पहुंचाती है? तो कोरोनरी आर्टरी पहुंचाती है। समझ रहे हो आप? तो कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो कोरोनरी आर्टरी का कार्य आपको समझ में आया? बोलो। स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आज हम यहीं तक रुकते हैं साथियों, और लगभग कल सुबह जल्दी क्लास आ जाएगी, और कल साथियों मैं 10 बजे 11 बजे तक वीडियो अपलोड कर दूंगा। जहाँ तक है, जहाँ तक साथियों होता क्या है कि टाइम का अभाव इस वजह से रहता है, मैं टाइम पर वीडियो शूट कर लेता हूँ, शूट करने में कोई परेशानी नहीं है, लेकिन गाइज मेरे पास नेट की प्रॉब्लम होती है। अब आप भी जानते हो, रिचार्ज करवाता है तो 1.5 GB या 2 GB का नेट मिलता है, तो वो संभव नहीं है साथियों, उससे वीडियो अपलोड नहीं होती। लाइब्रेरी में जाता हूँ तो लाइब्रेरी में भी साथियों कभी वीडियो की, कभी इस नेट की स्पीड आती है, कभी नहीं आती, तो थोड़ी नेटवर्क की प्रॉब्लम है। जैसे ही साथियों वाईफाई लग जाएगा फिर कोई परेशानी नहीं आएगी। थोड़ा भी पैसा का भी इश्यू है, जैसा भी है साथियों, मैं आपको रोज वीडियो अपलोड करता रहूँगा। अब तो यहीं हूँ, और भगवान ने चाहा तो बहुत जल्द साथियों वाईफाई भी लग जाएगा, और बहुत जल्द हम आगे बढ़ने वाले हैं। बस आपका प्यार चाहिए साथियों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। गाइज कल जहाँ तक इस चैप्टर को एंड कर देंगे। कल अब बचा क्या अब हमारा? कुछ नहीं, ऐसे नोड, एवी नोड वगैरह, और आपके हृदय से संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे कल की वीडियो में, और कल इस चैप्टर को खत्म कर देंगे। लगभग 1 घंटे की क्लास होगी तो कर देंगे, कोई बात नहीं। ठीक है, लेते हैं आपसे विदा। मस्त रहिए और पढ़ते रहिए, और कुछ नहीं।